वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रुबाब हेल्दी कुकिंग। कैसे हैं आप लोग? दुआ करती हूँ सब लोग बिल्कुल खैरियत से रहें। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़ेदार चिकन चीज़ नान की रेसिपी। ज़रूर ट्राई करें आप भी इस रेसिपी को। बहुत सॉफ्ट नान बनेंगे। परफेक्ट नान की डो की रेसिपी मैं आपके साथ आज शेयर कर रही हूँ। इसी रेसिपी के साथ आप डिफरेंट किस्म के नान बना सकते हैं। कीमे वाले नान बनाएं, चीज़ नान बनाएं। मैं आज बना रही हूँ चिकन चीज़ नान, और ये नान बनाएंगे हम बग़ैर किसी तंदूर के, घर के पतीले में। तो स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। देखते हैं नान की डो के लिए मैंने किन इंग्रेडिएंट्स को यूज़ किया है। तो नान की डो बनाएंगे हम। सबसे पहले इसमें मैंने लिया है 2 कप मैदा और ऐड की है इसमें 1 टीस्पून नमक। 1 टेबलस्पून इसमें मैं ऐड करूँगी चीनी। हाफ़ टी स्पून इसमें जाएगा बेकिंग पाउडर और हाफ़ टी स्पून ही इसमें जाएगा बेकिंग सोडा। और इसके साथ मैं यूज़ करूँगी 1 साशे यीस्ट का। ये तकरीबन 1 टीस्पून होता है ड्राई यीस्ट का। और तमाम ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करने के बाद इसमें मैंने ऐड कर देना है मेल्टेड बटर। ऑयल या घी यूज़ नहीं करना, बटर यूज़ करना है ताकि बहुत सॉफ्ट नान बने। तो सेम डो के साथ आप बटर गार्लिक नान भी बनाएं। और इसको फिर मैंने भूनना है नीम गर्म दूध के साथ। तो सुपर सॉफ्ट हमारे नान बनेंगे। इसमें बटर है, इसमें दूध है और ये परफेक्ट नान की डो है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप इस रेसिपी को। भूनने के बाद डो को हमने छोड़ देना है। कवर कर दें इसे 3 से 4 घंटे के लिए ताकि ये और सॉफ्ट हो जाए। थोड़ा सा रेज़ होगी, ये ज़्यादा रेज़ नहीं होगी पिज़्ज़े की डो की तरह। अब हम चिकन की करेंगे मैरिनेशन। तो चिकन को बोनलेस को मैंने क्यूब्स में लिया है। 1 टीस्पून इसमें मैंने गार्लिक पाउडर डालना है, 1 टीस्पून जिंजर पाउडर और 2 टेबलस्पून इसमें मैं ऐड करूँगी तकरीबन तिक्का मसाला। आप फ्रेश जिंजर गार्लिक पेस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ मैं ऐड करूँगी इसमें सिरका तकरीबन 2 टेबलस्पून और सोया सॉस 1 टेबलस्पून। मैरिनेशन हो चुकी है। चिकन को हम रेफ्रिजरेट कर देंगे कम से कम हाफ़ घंटे के लिए। आप इसे छोड़ें, ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे 2-3 घंटे के लिए भी रख सकते हैं। तो 2 घंटे गुजर चुके हैं। लाइटली सा हमने पैन को ग्रीस किया है। जस्ट 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल लेना है और इसमें हमने चिकन को कुक कर लेना है। 5 से 10 मिनट तक इसे भूनें और इसमें थोड़ा सा पानी शामिल करके इसे गलने के लिए रख दें। तो 10 से 15 मिनट में हमारी चिकन बहुत अच्छी सी रेडी हो जाएगी। और ये इसकी फ़ाइनल शेप कुछ इस तरह की, बिल्कुल पानी इसका खुश्क हो चुका है और चिकन रेडी हो चुकी है। इसे हमने कर लेना है बारीक बारीक रेशे इसके अलग कर लेने हैं। क्रश कर लें इसे, चाहे नाइफ़ के साथ कर लें। और अब हम करेंगे इसकी मज़ीद थोड़ी सी मैरिनेशन। इसको स्पाइसी नान बनाने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें, बारीक कटा हुआ सब्ज़ धनिया और सूखे धनिया का पाउडर तकरीबन 1 टेबलस्पून इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। बहुत ज़बरदस्त इसमें खुशबू आएगी और ज़बरदस्त सा इसका फ्लेवर आएगा। तो चिकन की फिलिंग नान की हमारी हो चुकी है रेडी और नान की डो भी तैयार है। अब हम इसके पेड़े बना लेते हैं। बड़ा पेड़ा बनाएंगे नॉर्मल रोटी से और इसे हमने बेल लेना है। थोड़ा नॉर्मल रोटी से मोटा बेलेंगे, बिल्कुल बारीक इसको नहीं बेलना। नान है तो थोड़ा सा इसे थिक होना चाहिए। अब इसमें ऐड करते हैं जी अपनी स्पाइसी सी चिकन फिलिंग। तो आज बन रहे हैं मज़ेदार से चिकन चीज़ नान घर में विदाउट एनी तंदूर। अब तंदूर जाने की ज़रूरत नहीं है। हेल्दी नान साफ़ सुथरे से घर में बनाएं अपने फैमिली वालों के लिए, बहुत इजी तरीके के साथ और बहुत जल्दी झटपट से हमारे ये नान होते जाएंगे तैयार। और इसके साथ मैंने इसमें चीज़ ऐड की है। तो चीज़ भी बच्चों के लिए बहुत ज़बरदस्त हेल्दी एक इंग्रेडिएंट है। ज़रूर बनाएं इस रेसिपी को, बच्चों को दें, बड़ों को सर्व करें और इन्जॉय करें घर में मज़ेदार सा हेल्दी और गर्मा गर्म चिकन चीज़ नान। तो नान हमारा तैयार हो चुका है। पैन को मैंने ग्रीस कर लिया है ऑयल के साथ और इसमें
नान को रख के हम थोड़ा सा इसको ऊपर से प्रेस कर देंगे और इसके साथ हमने इसमें कट्स लगाने हैं प्रॉपर नान की शेप देने के लिए। और इसको अब हम कोट करेंगे दोबारा बटर के साथ ताकि ये हमारे नान बहुत सॉफ्ट बने, बिल्कुल भी इसमें थोड़ी सी भी सख्ती ना रहे। बटर के साथ ग्रीस करने के बाद इसमें मैंने ऐड कर देने हैं इसके ऊपर सफ़ेद तिल, और इसके साथ आप इसमें ब्लैक तिल भी ऐड कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, या कलवंजी भी लगा सकते हैं। और थोड़ा सा सब्ज़ धनिया मैंने इसके ऊपर लगाया है। नान हमारे बेकिंग के लिए रेडी है। इसे हम बेक करेंगे पतीले में। पतीले को मैंने प्री हीट कर लिया है तकरीबन 1 घंटा पहले, और इसके बाद ये बहुत जल्दी नान हमारे बेक होते जाएंगे। ऊपर से नीचे से परफेक्ट इसका कलर आएगा। और ये देखें नान ज़बरदस्त से हमारे यमी से हो चुके हैं तैयार, बहुत ज़बरदस्त सा इनका कलर आया है। सर्व करते हैं इसे अपनी दही के रायते के साथ और सलाद के साथ। तो एंजॉय करें आज की रेसिपी। होप आप लोगों को आज की रेसिपी, आज की वीडियो पसंद आई होगी। ज़रूर लाइक करें इस वीडियो को, शेयर करें इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। ट्राई करें इस रेसिपी को और अपना फीडबैक दें मुझे कमेंट्स में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।